ओ भाई साहब ध्यान दो, रात हुआ है, सब लोग सो जाओ भाई, कल सुबह मिलते हैं। ध्यान से सोना, कुछ आता है रात में। अरे देखो देखो भाई, आ गया वो। भाई साहब ये क्या है? कुछ खजाना है शायद। अरे उसके पीछे तो और एक आ रहा है। ये क्या है भाई? पता नहीं यार, तुम लोग खुद देख लो क्या है ये। शायद ये कुरियर से आया होगा, मुझे यही लगता है। किसने मंगाया था? मैंने मंगाया था आप लोगों के लिए। तो ठीक है, मैंने मंगाया था तो देख लेते हैं चलो। तो इंट्रो तो बनता है यार, ये भी लास्ट में रह गया था। वो ठीक है चलो। हेलो गाइस, माय नेम इज अंदर, यू आर वाचिंग आज प्रधान यूट्यूब चैनल्स। देखो फ्रेंड्स, मैंने कुछ ख़रीदा हूँ आपके लिए। तो क्या ख़रीदेंगे और क्या ख़रीदा हूँ ये भी देखेंगे। तो चलो, इसे भी हम साइड पे रखते हैं, पहले इसे ओपन करते हैं। जो चीज़ बनाएंगे पहले वो तो ओपन करेंगे ना फ्रेंड्स। उसके अंदर है वो चीज़, देखो ये सब क्या है। ये ऑडियो सॉकेट देखिए, 2 पिन वाला, TS वाला, TRS वाला माइक्रोफोन, ये सब इसमें है। 1 2 3। चलो स्टार्ट करते हैं। कौन सा वाला हम चॉइस करेंगे? ये वाला। ये अच्छा, ये वाला मतलब ये 4 टर्मिनल वाला हमने चूज किया। तो चलो इसे लेकर कुछ बनाते हैं। क्या अच्छा, मुझे एक बार बताओ तो यार, आप लोग तो सब्सक्राइब नहीं करते, क्यों नहीं करते यार? ये 30 रुपया में मिलता है ये वेयर, आप लोगों को पता होगा। आप दुकान से आराम से खरीद सकते हो सिर्फ 30 रुपया में। तो चलो मैं कौन सी भी 2 कलर यूज कर लेता हूँ। तो मैं ग्रीन और येलो यूज करूँगा। उसके बाद तो फ्रेंड्स चलो, इसकी पहले नाम पंजीकरण करना था। टिप रिंग। ध्यान से देखो भाई, ध्यान नहीं दे पाओगे तो जानोगे कैसे यार। लास्ट में 2 जो ग्राउंड होता है। अच्छा, आपको दिखाई दे रहा ना दिखाई दे रहा तो मैं क्या करूं? आप लोग डॉक्टर के पास जाओ, हम पावर वाला ग्लास लगा लो। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को म्यूजिक के साथ। ओके, मतलब ये टिप हो गया ना। मैं इसे मोनो में यूज करने वाला हूँ। तो मोनो में कब यूज करूँगा? मैं सिर्फ टिप को लूँगा और ग्राउंड को और माइक को मैं शॉर्ट कर दूँगा। ध्यान से समझना फ्रेंड्स, मैं टिप को लूँगा, ग्राउंड और माइक को शॉर्ट कर लूँगा। उसके बाद ये ऑडियो सॉकेट रेडी हो जाएगा। बहुत ईजी है फ्रेंड्स बनाना, आप घर पे बनाओ। देखिए ये मेरा टेस्टर है जो AC DC दोनों पे काम करता है, मतलब कंटिन्यूटी भी नाप सकता है। ये टेस्टर 50 रुपया में मिलता है, आप लोग खरीद सकते हैं। चलो इसकी कनेक्शन सही हुआ है कि नहीं देख लेते हैं। देखिए मतलब इसकी वायर ठीक है, कनेक्शन इधर उधर नहीं हुआ है तो बहुत अच्छा है। आप लोग मल्टीमीटर पे कंटिन्यू चेक करना, बाद में पछताओगे यार मैंने तो अच्छी तरीके से सोल्डरिंग किया था लेकिन वो सोल्डरिंग हुआ ही नहीं, क्यों? तो चलो आगे को बात बढ़ाते हैं। एक लाइक तो बनता है यार, सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं आगे टोटली बढ़ ही नहीं पाऊँगा। एक लाइक ज़रूर करना। वीडियो पसंद आया तो, ना पसंद आया तो डिसलाइक करना भाई। डिसलाइक मत करना, लाइक ही करना भाई। देखिए जो हमने कवर निकाला था वही कवर को हम लगा देंगे। मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूँ कि खुद चीज़ खुद बनाओ, खुद यूज करो। अब नेल पॉलिश क्या करेंगे? मैं इसे माखूँगा? नहीं नहीं नहीं, नेल पॉलिश का बहुत ही काम है, महत्वपूर्ण काम है भाई। देखिए इसमें लगा देने से क्या होता है, जंग नहीं लगेगा और ये डिसोल्डरिंग नहीं होगी। तो देखिए ये ईयरफोन रेडी हो गया, मोनो वाला। इसमें थोड़ा सा हम लगा देंगे ये सेलो टैब, और उसके बाद क्या कट करेंगे यार? इतना भी नहीं समझते, कट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, सभी में हम लगाते जाएंगे ऐसे। तो रेडी हो गया फ्रेंड्स, देखिए स्पीड करते हैं चलो।
रेडी होगा तो थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड, मिलते हैं और एक वीडियो में। सी यू।